आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके वीवो फ़ोन में टाइपिंग नहीं हो रहा है, अगर आप अपने वीवो फ़ोन में कीबोर्ड से टाइपिंग कर रहे हैं तो टाइपिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पे ये कीबोर्ड कैसे ठीक करें। इसके लिए यहाँ पे अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन करिए और फ़ोन की सेटिंग में आएंगे तो नीचे आइए। नीचे आने पर ये ऐप्स आएगा, ऐप्स पे क्लिक करिए। ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे सी ऑल ऐप्स आएगा, सी ऑल ऐप्स पे क्लिक करिए। सी ऑल ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो अब आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे आइए। नीचे आएंगे तो अब ये जी बोर्ड आएगा, गूगल कीबोर्ड आएगा, तो ये जी बोर्ड पे क्लिक करिए। जी बोर्ड पे क्लिक करेंगे तो ये फोर्स स्टॉप आएगा, इस पे क्लिक करिए, ओके करिए। नीचे स्टोरेज एंड कैशे आएगा, इस पे क्लिक करिए और ये क्लियर कैशे पे क्लिक करिए। क्लियर स्टोरेज पे क्लिक करिए, डिलीट या फिर ओके करिए। तो ये करने से कोई डेटा कुछ डिलीट रीसेट नहीं होता है। तो ये सेटिंग्स अप्लाई करिए, बैक आइए और अब बैक आएंगे तो यहाँ पे फ़ोन की सेटिंग में नीचे आइए। नीचे आकर ये सिस्टम आएगा, सिस्टम पे क्लिक करिए। अब ये लैंग्वेज एंड इनपुट पे क्लिक करिए, ऑन स्क्रीन कीबोर्ड पे क्लिक करिए। ऊपर ये डिफ़ॉल्ट कीबोर्ड आएगा, अगर आपका कोई और सा कीबोर्ड सेट है तो ये जी बोर्ड आएगा, गूगल कीबोर्ड आएगा, इसे सेलेक्ट करिए और बैक आइए। अब चेक करिए वीवो फ़ोन में टाइपिंग हो रहा है, टाइपिंग प्रॉब्लम नहीं आ रही है। तो अगर ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।